Happy birthday, dear Jai Sumani, Jeevuni Niyana. Tujhya Pari Maja Prabhumi, Janya Ganya Sado Prabhumi, Janya Ganya Sado. पिता आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्यांच्या नावे आमीन. प्रभू तुम्हा बरोबर असो आणि तुमच्या अंतर्यामी. गुड इव्हनिंग. गुड इव्हनिंग. मी विसरलो की मी सा इंग्लिश आहे तुम्हाला बघून. हा झालं चालू, पण आवाज येतो ना? आर आहे की आवाज? तो आज हम लोग यहाँ पे, हेलो माइक चिक चिक चिक, आ रहा है? अभी ना आएगा, आ रहा है? आज का दिन हम सब लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है कि गए 2-3 साल हो गए और उससे ज्यादा जब ये बिल्डिंग बन रही थी. और ये बिल्डिंग बनाने का पर्पस क्या था? वो पर्पस ऐसा नहीं कि सिस्टर लोग के लिए रहने के लिए जगह बना रही है, बिल्डिंग बना रही है, लेकिन ये बिल्डिंग बनाने का पर्पस क्या था माइंड में उन लोग के? एक हॉस्पिटल बनाने का है. और सब हो गया, सब बन गया, सब सामान लिया, डॉक्टर आ गए, सिस्टर लोग आए, लेकिन एक चीज नहीं थी और वो थी परमिशन. और वो भी ग्रांट हो गई है, वो भी मिल गई. दैट परमिशन ऑल्सो वी हैव रिसीव नाउ, सिस्टर्स हैव रिसीव नाउ, विल स्टार्ट विद जोश द वर्क. एंड फॉर दैट जोश रिक्वायर योर सपोर्ट, ऑल दोज हु आर गैदर्ड हियर. सो टुडे वी आर गैदर्ड हियर टू प्रेज एंड गिव थैंक्स टू आवर हेवनली फादर. Because he is the one who walk behind each one of us, not just behind but with us. Because always he is with us. वो जो परमेश्वर है वो हम सब लोगों के साथ है हमेशा, और वही कर रहा है अपने पीछे, अपने साथ, लेकिन हम लोग को दिखता नहीं है. इसके पीछे बहुत सारे प्रेयर्स है और इसकी वजह से जो परमिशन हम लोग को मिला है, इसलिए हम लोग परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं. और ये सिस्टर लोग, आप लोगों को क्यों इनवाइट किया है? क्योंकि आप लोगों का भी बहुत सपोर्ट है ये मिलने के लिए. छोटा छोटा यहाँ का वहाँ का कुछ ना कुछ आप लोगों ने देखी भी किया रहेगा ना. तो सिस्टर के और सिस्टर की तरफ से आपको भी बहुत सारे धन्यवाद. सो हम लोग तालियां ताली मार के, पूरा तालियां बजा के धन्यवाद करते हैं. आप सिस्टर को भी कुछ बोलिए.
Everybody is seated. Good evening, Father Enric, and to everyone present here, and welcome to our Thanksgiving Eucharist. During today's celebration, we celebrate our success as we are gathered with hearts overflowing with gratitude for Dayasadan and Dr. Donald Maternity Home. This is not just an occasion to look back on years of dedicated service, but also to honor the journey that began in 1962 when Father Frank Lobo, inspired by the work of the Marys in Varli, invited the sisters to Dharavi. It is a humble beginning in a church storeroom. Sister Mary Imelda and Sister Mary Christie pioneered a mission that has since grown into a beacon of hope in Asia's largest slum. As we reflect on the remarkable milestones achieved from the establishment of maternity home in 1969 stands as a testament to this mission. We began as a simple healthcare initiative, has grown into a vital institution, offering quality maternal and child health care to those most in need. Over the years, this maternity home has become a place where life is cherished, where mothers and their newborns receive care and compassion, and where the dignity of every person is uplifted. We thank God for the sisters who have tirelessly served this community, for the many lives served, educated, and uplifted through their work, and for the ongoing mission that continues to bring light to those in darkness. Let us pray for the continued blessing and guidance of all those who contributed to this mission. And let us unite in spirit to support and celebrate the tireless efforts of Dayasadan in transforming lives with love and compassion. Over the years, we have faced many challenges and have learned and worked together to overcome them. We also take this moment to express our deepest gratitude to all those who have played a crucial role in helping us to secure the registration of our hospital. Your support and efforts have been valuable, allowing us to continue our mission of providing quality health care to those who need it most. Today we celebrate our achievements, and together we present our hopes, plans for the future, and joys to the Lord. We thank God for all the blessings we have received and ask Him to grant us the courage to continue our mission of being witnesses to our faith and pilgrims of hope. Christian, let us acknowledge our sins and prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Together we say, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask, Blessed Mary Babaji, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Amen.
Let us pray. O God, who have prepared for those who love you good things which no eye can see, fill our hearts, we pray, with the warmth of your love, so that loving you in all things and above all things, we may attain your promises which surpass every human desire. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. First reading, a reading from the prophet Ezekiel. The word of the Lord was addressed to me as follows. Son of man, tell the ruler of Tyre, the Lord says this. Being sullen with pride, you have said, I am a god. I am sitting on the throne of God, surrounded by the seas. Though you are a man and not a god, you consider yourself the equal of God. You are wiser now than Daniel. There is no sage as wise as you. By your wisdom and your intelligence, you have amassed great wealth. You have piles of gold and silver inside your treasure houses. Such is your skill in trading. Your wealth has continued to increase, and with this your heart has grown more arrogant. And so the Lord says this, since you consider yourself the equal of God, very well, I am going to bring foreigners against you, the most barbarous of the nations. They will draw sword against you, find wisdom. They will defile your glory. They will throw you down into the pit, and you will die a violent death, surrounded by the seas. Are you still going to say, I am a god? When your murderers confront you, no, you are a man and not a god. In the clutches of your murderers, you will die like the uncircumcised, at the hand of foreigners, for I have spoken, it is the Lord who speaks. The word of the Lord. Yeah.
जय गोष्ठी उभे राहूया. हालेलुया स्तुति गाए हम गाए हम येशु की स्तुति गाए हम गाए हम. हालेलुया स्तुति गाए हम गाए हम येशु की स्तुति गाए हम गाए हम. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Jesus said to his disciples, I tell you solemnly, it will be hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. Yes, I tell you again, it is easier for a camel to pass through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of heaven. When the disciples heard this, they were astonished. Who can be saved then? They said. Jesus gazed at them. For men, he told them, this is impossible. For God, everything is possible. Then Peter spoke. What about us? He said to him. We have left everything and followed you. What are we to have then? Jesus said to him, I tell you solemnly, when all is made new and the Son of Man sits on his throne of glory, you will yourself sit on 12 thrones to judge the 12 tribes of Israel. And everyone who has left houses, brothers, sisters, father, mother, children, or land for the sake of my name will be repaid 100 times over and also inherit eternal life. Many who are first will be last, and the last first. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Wonderful Gospel passage. Huh? You heard? Understood? Jesus tells us it is difficult for a it is difficult for a rich man to enter the kingdom of heaven. अमीर आदमी को स्वर्ग में जाना कितना कठिन है उसके बारे में बोल रहा है. कितना कठिन है तो ये जानने के लिए पहले व्हाई जीसस इज सेइंग लाइक दिस दैट इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर अ रिच मैन टू एंटर द किंगडम ऑफ हेवन. व्हाई टू नो लेट अस ट्राई टू नो हु इज रिच मैन अकॉर्डिंग टू यू. हमारे हिसाब से अमीर आदमी कौन होता है सबका अलग अलग जवाब आएगा. अगर सबको पूछने जाएंगे बाहर तो वो भी सब अलग अलग आंसर देंगे जवाब देंगे. जो ब्रिज के नीचे लोग रह रहे उन लोगों को पूछा कि अमीर आदमी कौन है तो वो क्या बोलेंगे जिसके पास साइकिलें हो. जिसके पास वो छोटा वाला मोबाइल है छोटा वाला मोबाइल पता है ना
बटन वाला, उससे पूछे कि अमीर आदमी कौन है, वो क्या बोलेगा? जिसके पास स्मार्टफोन है। उससे पूछे कि अमीर आदमी कौन है, वो क्या बोलेंगे? आईफोन कौन सा? वो भी कौन सा है? 5 है, 10 है, 12 है, 15 है, 14, 16 ये बोलेंगे। तो वो हमारे हिसाब से अकॉर्डिंग टू अस हु इज अ रिच मैन, वो जानना बहुत जरूरी है। पहले बहुत ये बहुत सुंदर है गॉस्पल, बहुत सुंदर है। अगर पीछे जाएंगे अपन तो बहुत सारा बोल रहे कि वो लोग भी कंफ्यूज हो गए, वो जो यीशु के साथ है उसके शिष्य ना डिसाइपल्स, दे टू आर कंफ्यूज्ड, दे आर थिंकिंग अरे व्हाट अबाउट अस देन, हम लोग कहां पे जाएंगे, हम लोगों ने तो सब कुछ छोड़ दिया है। तो कौन अमीर आदमी है, कौन अमीर आदमी है? आपके हिसाब से कौन अमीर आदमी है? सोचो। मेरे हिसाब से और इसके अकॉर्डिंग टू द गॉस्पल, अकॉर्डिंग टू जीसस, आई डोंट नो जीसस इज माइंड, बट मुझे क्या लगता है जो डिसाइपल लोग क्राइस्ट इज टेलिंग देम, पीटर इज टेलिंग पीटर कि नॉट दिस पीटर कि वी हैव लेफ्ट एवरीथिंग एंड जीसस इज टेलिंग देम ऑल दोज हू हैव लेफ्ट देयर हाउसेस, देयर फैमिलीज, देयर चिल्ड्रन, देयर प्रॉपर्टी एंड वॉट एवर फॉर द सेक ऑफ the gospel, for the sake of Christ, for the sake of the kingdom, they will inherit in God's kingdom. They will get 100-fold returns. हम लोग बैंक में रखते हैं ना, तो उसको बदले हमारे में मिलते हैं ना returns, वो बैंक वाला देता है। तो हम लोग हमारी संपत्ति, हमारी प्रॉपर्टी कहां पे रख रहे हैं? बैंक में रखेंगे तो बैंक वाला हमें क्या देगा? रिटर्न्स देगा, इंटरेस्ट देगा। और हम लोगों को जो रखने का है वो अगर हम लोगों ने स्वर्ग में रखा तो वहां से भी क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा, रिटर्न्स मिलेगा, वो बोल रहा है। लेकिन अभी तक मैं आया नहीं वहां पे कि हु इज अ रिच मैन अकॉर्डिंग टू यू, अमीर आदमी कौन है, कौन है? क्या बोलते, कोई बोलेगा प्राइज देगा मैं कि कौन है अमीर आदमी? जिसके पास बहुत सारी संपत्ति है वो अमीर आदमी है। हाँ हाँ, disciples, who is it? Jesus is what Jesus is saying, it is difficult for a rich man to enter the kingdom of heaven. He is saying it is easier for a camel to enter the eye of the needle, from the eye of the needle, but वो नीडल सुई रहता है ना, उसका जो होल रहता है ना, वहां से कैमल जा सकता है। कैमल पता है ना क्या है, वो जा सकता है, लेकिन रिच मैन हेवन में नहीं जा सकता है। क्यों ऐसा बोल रहा है? रिच मैन, रिच पीपल आर बैड? नो, दे आर नॉट बैड, रिच पीपल आर नॉट बैड, बट व्हाई देन जीसस इज सेइंग लाइक दिस, that it is difficult. Also he says that it is difficult for men but not for God.
For God, everything is possible. So who is a rich man according to you? According to me, a rich man is the one who gives something, anything, but the one who gives is a rich man. Samjhagan? हाँ, अगर मेरे पास दो चॉकलेट्स है हाँ, और एक मैं दूसरे के पास नहीं है, मेरे साथ एक मेरा फ्रेंड भी है, उसको भी मैं दे रहा है एक चॉकलेट, तो मैं रिच है. हु इज द रिच? द वन हु गिव्स. जो देता है वो है रिच. लेकिन जो रिच है, अमीर है, कभी सुना है कुछ अमीर देते हैं? उन लोगों को सब कुछ कमी रहता है, कितना भी उन्हें दो और कमाने का, और कमाने का है. दैट्स व्हाई वी से द रिच वांट्स टू बिकम रिचर और मोर रिच. समझा? Have you seen any rich person who wants to become poor? अमीर आदमी को कभी गरीब बनते हुए सुना है क्या? खुद को मतलब बनने का है गरीब. अमीर आदमी को गरीब बनने का है, ऐसा सुना है कभी? Because rich wants to become richer and poor, any poor man, nobody, no poor man wants to become more poor. गरीब आदमी को सुना है कभी और गरीब बनने का है मुझे? नहीं नहीं, मुझे ये रोटी मिला है ना आज नहीं खाने का, और गरीब बनने का है मुझे, ऐसा देखा है कभी, सुना है? नहीं. ये तो ये फर्क है, ये फर्क है. एक कहानी है, स्टोरी, पता नहीं मैंने कभी सुना है कि आप लोगों को कभी. एक आदमी था, वो बहुत रिच था, बिजनेसमैन बहुत था उसके पास, बहुत इतना कमाया उसने. और वो खुद को क्या बोल रहा था कि इतना कमाया है मैंने, बस हो गया, अभी मेरा जो 10 पीढ़ी है, 10 जन्म के मैंने, मेरे जो बच्चे, बच्चे के बच्चे, वो सब आएंगे 10 बार, 10 जनरेशन, हाँ वो लोग एकदम बैठ के खाएगी, इतना कमाया है, इतना संपत्ति कमाया, 10 खाएंगे, हो गया. वो रात को जा रहा है, उसके बेड में सोता है, तो रूम में उसको एक वापस सोचने लगता है, अरे मैंने तो 10 जन्म के हमारे बच्चे लोग इतना खाएंगे, सब कमा के रखा है, लेकिन वो 11वीं का क्या होगा? समझा क्या? उसको नींद नहीं आ रही है कि 10 जन्म भर बच्चे लोग खाएंगे पिएंगे, एकदम मस्त रहेंगे, इतना कमा के रखा है उन लोगों के लिए, लेकिन 11वीं का क्या होगा? ये है फर्क कि सेटिस्फाई नहीं है, बहुत सारा कमाया है लेकिन फिर भी और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए. मैं क्या दे रहा हूं? फॉर द सेक ऑफ द किंगडम. क्या दे रहा है? जो दे रहा है फॉर द सेक ऑफ द किंगडम, ही विल गेट रिटर्न्स फ्रॉम द किंगडम, इंटरेस्ट फ्रॉम द किंगडम, वैल्यूज फ्रॉम द किंगडम. उन लोगों में ये फर्क है. सो हु इज रिच अकॉर्डिंग टू यू? नॉट जस्ट मनी, टाइम, प्रेयर्स, योर सपोर्ट, योर वैल्यूज, बहुत सारे हैं.
बहुत गिफ्ट से बहुत बाइबल में दिया है, उसमें से मैं क्या देता हूँ? आजकल देखेंगे सबको चाहिए, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, और मैं क्या दे रहा हूं, मैं क्या दे सकता हूं, मैं क्या देख सकता हूं, ये सोचने वाला जल्दी अंदर जाए। हम लोग अभी आज यहाँ पे हॉस्पिटल में है, हॉस्पिटल भी चालू हो जाएगा, तो सिस्टर लोग भी यही सोच रहे हैं कि हम क्या दे सकते हैं और हम क्या देते आ रहे हैं कितने साल से। सिस्टर अमुदा ने वो पढ़ा इंट्रोडक्शन में ना, she read that in the introduction, she mentioned when they had started this, means itne saal se they have been giving, so what can we give? And still this hospital also is going to give something, so give and you will get, give and take. When you give, you will receive. Amen. We pray for the Holy Father, Pope, our bishops, clergy, and religious. May they be guided by the Holy Spirit to lead the Church with wisdom, compassion, and deep commitment to fostering unity and peace within the Church and the world. We pray to the Lord. Speak on the Deva, speak on the Deva, Anmuchi Pradana, speak on the Deva. We pray for the Society of the Helpers of Mary, and for Sister Priya, the Superior General, and her Council, and Sister Regina, the Provincial, and her Council. May the Holy Spirit guide them with wisdom, compassion, and strength as they lead the community. We also pray for all the Sisters of the Helpers of Mary, that they may continue their mission with love, dedication, and unwavering faith. May their work bear abundant fruit in the service of God and His people. We pray to the Lord. Svikara Deva, Svikara Tu, Amuchi Pratana, Svikara Tu. We pray in gratitude for all the people and authorities who assisted us in obtaining the NOC and the renewal of our hospital registration. May God bless them abundantly for their efforts, and may they continue to work with integrity and dedication in their service to the people. We pray to the Lord. Svikara Deva, Svikara Tu, Amuchi Pratana, Svikara Tu. आज आपण डोनाल्ड मॅटर्निटी दयासदन हॉस्पिटलमध्ये उपचारासाठी येणाऱ्या सर्व रुग्णांसाठी माता, नवजात बालके, डॉक्टर्स, नर्सेस, सिस्टर्स आणि सर्व कर्मचाऱ्यांसाठी प्रार्थना करूया की त्यांना चांगले आरोग्य, शक्ती, सामर्थ्य मिळावे. माता आणि बाळांना उपचार, सांत्वन व आनंद मिळावा. कर्मचाऱ्यांना प्रेम, दयाळूपणा आणि कौशल्याने मार्गदर्शन मिळावे यासाठी आज आपण विशेष प्रार्थना करूया. स्वीकार देवा, स्वीकार तू, आमची प्रार्थना स्वीकार तू. दयासदन कम्युनिटी सेंटरमध्ये विविध उपक्रम व प्रकल्प राबवले जातात. उपजीविका प्रकल्प जो व्यक्तींना स्वावलंबी होण्यासाठी सक्षम करू शकेल. टीबी प्रकल्प यामुळे प्रभावित झालेल्यांना पौष्टिक आहार. ESNAC स्पॉन्सरशिप
योगेश स्पॉन्सरशिप, होम ब्लेस स्पॉन्सरशिप, विद्यार्थ्यांना शिक्षणाची चांगली संधी, भविष्यात त्यांच्या जीवनावर सकारात्मक परिणाम होऊ शकेल, नर्सरी क्लासेस, ब्युटिशियन, टेलरिंग क्लासेस द्वारे, तसेच महिला बचत गट, त्यांना कलाकौशल्य अवगत व्हावे व त्यांनी आत्मविश्वासाने सुसज्ज व्हावे व स्वतःचा उदरनिर्वाह चांगल्या प्रकारे करावा म्हणून विशेष प्रार्थना करूया. स्वीकार देवा, स्वीकार तू आमची प्रार्थना, स्वीकार तू. आज आपण मौमिता देवनाथ मेडिकल डॉक्टर कलकत्त्यात जिचा बलात्कार करून तिची हत्या करण्यात आली, तिच्या आत्म्यास चिरशांती लाभावी, तिच्या परिवाराचे सांत्वन व्हावे, जो दुःखाचा डोंगर त्यांच्यावर कोसळला आहे त्यांना धीर मिळावा, तसेच आपल्या समाजामध्ये महिलांना मुलींना सन्मान मिळावा म्हणून आपण प्रार्थना करूया. स्वीकार देवा, स्वीकार तू आमची प्रार्थना, स्वीकार तू. அன்பின் தந்தையே எம் இறைவா, தரவில் வாழும் மக்களுக்காக நாம் ஜெபிப்போம். அவர்கள் நாள்தோறும் எதிர்கொள்ளும் சவால்களை சந்திக்க தேவையான தைரியம், நம்பிக்கை மற்றும் மன வலிமையை தாரும். இறைவா அவர்களுக்கு நிறைவாக அருளை பொழிந்தருளும். சமுதாயத்தின் ஆதரவு மற்றும் இரக்கத்தை அவர்கள் உணர்ந்து நம்பிக்கை மற்றும் அமைதியுடன் வாழ்வதற்கு தேவையான வரங்களை அளித்தருளும். அன்பின் ஊற்றே எம் இறைவா, இறந்த ஆத்மாக்களுக்காக மன்றாடுகின்றோம். அவர்களுக்கு நித்திய நிலை வாழ்வை அளித்தருளும். அவர்கள் முத பாதத்தில் அமர்ந்து உம்மை முகமுகமாக தரிசிக்க அவர்களுக்கு வரம் தாரும். We make this prayer through Christ our Lord. Brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy Church. Receive our oblation, O Lord, by which is brought about a glorious exchange, that by offering what you have given,
we may merit to receive your very self through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift. Since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord. And so in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we proclaim. प्रभु ईश्वर पावन अति पावन प्रभु ईश्वर You are indeed holy, my Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts we pray by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Sleep, O Savior of the world, all by your cross and resurrection, you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks so that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit.
Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity together with Francis, our Pope, and Oswald, gracious our Bishop, and all the clergy. Remember all those doctors, the sisters, the nurses who have worked, given their service to this hospital. And now presently those who are working in this hospital, the sisters, the nurses, the doctors, the workers, all the employees. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Savior's command and prompt by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptations, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. The kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. जगाची पापे दूर करणाऱ्या हे परमेश्वराचा उपक्रम आम्हावर दया कर. जगाची पापे दूर करणाऱ्या हे परमेश्वराचा उपक्रम आम्हावर दया कर. जगाची पापे दूर करणाऱ्या हे परमेश्वराचा उपक्रम आम्हाला शांती दे. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
माय ममता देव पिता ची निरंतर दया करुणा प्रभु प्रेमा ची निरंतर रूप शक्ति पवित्रता ची निरंतर रूप शक्ति पवित्रता ची निरंतर श्रद्धा श्याम हृदया ची निरंतर श्रद्धा श्याम हृदया ची निरंतर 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 Let us pray. May the partakers of Christ through these sacraments, we humbly implore your mercy, Lord, that conformed to his image on earth, we may merit also to be his co-heirs in heaven, lives and reigns forever and ever. Amen. Kindly sit. धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद प्रभु, हर घड़ी हर प्रहर धन्यवाद प्रभु। जो भी दुख मिला मुझे धन्यवाद प्रभु, जो भी सुख मिला मुझे धन्यवाद प्रभु। हे भले प्रभु जीवंदा प्रभु, हे भले प्रभु जीवंदा प्रभु, धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद प्रभु। होय माझा प्रिय भाविकानो, आज हम धन्यवाद देने के लिए यहाँ आए हुए हैं। और सबसे पहले मैं ईश्वर को धन्यवाद देना चाहती है कि भी उन्होंने हमें यहाँ बुलाया है, विशेष करके ये हॉस्पिटल का जो रजिस्ट्रेशन था वो अधूरा था और हमारे सब एक्टिविटी चालू हुए थे और सब जन बहुत चिंता में थे, निराशा में थे। और जो गाना मैंने अभी बोला वो सच्ची ही है, क्योंकि जब भी हम हमारे साथ दुख में भी प्रभु रहता है और सुख में भी रहता है, लेकिन कभी हम उसको भूल जाते हैं। तो सबसे प्रथम आज मैं ईश्वर को बहुत तहे दिल से हम सारे जन प्रभु को धन्यवाद देते हैं। कोई भी कार्य हो उनके पीछे बड़ों का हमेशा हाथ रहता है। आज हमारे सुप्रिया जन सुप्रिया इधर नहीं है, फिर भी हमारे जो भी सिस्टर है जिन्होंने ये काम करने के लिए, ये कम्युनिटी चलाने के लिए बहुत सारा प्रोत्साहन किया है,
वो है हमारे सिस्टर प्रिया, सुप्रिया जनरल, उनकी पूरा काउंसलर टीम, सिस्टर एक्स प्रोविंशियल सुपीरियर सिस्टर अमृता, और अभी प्रेजेंट प्रोविंशियल सुपीरियर सिस्टर रेजिना, उनका पूरा टीम, सिस्टर स्मिता बस्तर सुपीरियर, सिस्टर नवीना हमारे जनरल काउंसलर, और सब सिस्टर लोग, उन्होंने यह काम करने के लिए हमें बहुत सारा प्रोत्साहन दिया था, और आज हमें उनको तहे दिल से धन्यवाद देते हैं। आज उनको हमें हमने बुलाया था, लेकिन कोई काम की वजह से वो इधर पहुंच नहीं पाए, फिर भी हम हमारा थैंक्स गिविंग धन्यवाद उनके तरफ पहुंचाते हैं। हमारे पैरिश प्रीस्ट फादर मरिया गैब्रियल, उनका भी सेहत ठीक नहीं है, इसलिए उनको भी बहुत सारा धन्यवाद सब सपोर्ट करने के लिए। और हमारे फादर हेनरी कितुर, उन्होंने अच्छे से हमको सुंदरता से धन्यवाद का अर्थ समझाया, और हम स्वर्ग में जाने के लिए क्या करना चाहिए, स्वर्ग में जाने के लिए हमारा क्या स्टेप होना चाहिए, हम कैसा रहना चाहिए, उनके बारे में बहुत अच्छे से मार्गदर्शन किया, और वो हमेशा ही हमें मार्गदर्शन करते हैं और हमें प्रोत्साहन देते हैं। इसके वजह से आज ये जो धन्यवाद का मिसा बलि हमने चढ़ाया है, उनका जो अमूल्य समय उन्होंने हमें दिया, इसलिए जोरदार तालियों से हम उनको धन्यवाद कहते हैं। डोमिनिक सर, उनको देख के जब भी हम लोग मैं उनके संपर्क में आती थी, तभी हमेशा उनके चेहरे पे जो उदासीनता छाती थी वो समझ में आती थी, क्योंकि उनको भी ऊपर से प्रेशर था, कम्युनिटी से प्रेशर था, सब जगह से प्रेशर था कि बिल्डिंग तो बना है, लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स थे, विशेष करके फायर एनओसी, फायर कॉम्प्लायंस, हॉस्पिटल रजिस्ट्रेशन, और सब जन बोलते थे ये हॉस्पिटल ही चालू होना चाहिए, लेकिन कोई देखता नहीं था कि बाकी के एक्टिविटी सब चालू थे, और उनको बहुत सारे तनाव से जाना पड़ा, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। हम सब जन प्रार्थना कर रहे थे, उनको भी सहानुभूति दिलाते थे, लेकिन उनका जो मानना था कि हमें यस जरूर मिलेगा, भगवान के पास देर है लेकिन अंधेर नहीं, ये शब्दों से वो हमें भी समाधान पहुंचाते थे। उन्होंने हमेशा हमारे सब सिस्टरों के साथ हॉस्पिटल में जाके, अलग अलग ऑफिस में जाके, जो डॉक्यूमेंट्स रहता है, जो पेपर वर्क रहता है, उनको बहुत से अच्छे से हताल किया, जिन्हें करके हमें जल्दी से जल्दी ये हॉस्पिटल रजिस्ट्रेशन मिल सके। तो उनका इनके पीछे, ये यशस्वी के पीछे, ये सक्सेस के पीछे बहुत सारा हाथ भार है। वो मन से ही नहीं तो उनकी ताकत से, उनकी शक्ति से, उनकी प्रार्थना से, और सब उनका तन मन धन से, और उनके परिवार के साथ हमारे साथ थे। तो धन्यवाद सर, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। अभी सिस्टर ने मेरा भी धन्यवाद बोला, डोमिनिक सर का भी, और परमेश्वर का भी, हाँ। तो अभी क्या करना है, मुझे और लोग बाकी है बाहर धन्यवाद देने के लिए रुके ना, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, फाइनल ब्लेसिंग दे रहा हूँ, फाइनल ब्लेसिंग के बाद मैं जा रहा हूँ, और कहाँ पे जाने का है, एक जगह पे, और आप कंटिन्यू करो, ओके, धन्यवाद। The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Thank you and God bless you. Sister, thank you so much. Thank you. Hamare parishioner, Mr. Raj, Mr. Robert, मिस्टर जॉन, अविशेष धन्यवाद। आप
हर संभव मदद करने की इच्छा को अनदेखा नहीं किया जा सकता, चाहे वो शारीरिक श्रम हो, विशेषता या नैतिक समर्पण के माध्यम से जिन्होंने हमको सफलतापूर्ण भूमिका मनाई है, उनको तहे दिल से धन्यवाद। हमारे पैरिशनर मिस्टर जेवियर एंड टीम, उन्होंने भी अलग अलग हेल्थ कैंप यानी स्वास्थ्य शिविर रख के हमें प्रोत्साहन किया, आवश्यक चिकित्साएं सेवाएं और जागरूकता प्रदान करने के लिए आपके अथक प्रयासों से हमारे लोगों की भलाई पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है। आपके समर्पक विशिष्टज्ञ और करुणा अनगणित लोगों के जीवन में छुआ है और आपका निस्वार्थ सेवा के लिए हम हमेशा आभारी है और आपका साथ ऐसे ही हमें आगे मिलेगा, यह आशा रखते हुए आपको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। प्रिय पैरिशनर, आप सब लोग यहाँ आए हुए हैं, आपके बिना हमारा जो यो कम्युनिटी है दया सदन, डॉक्टर मटर्निटी वार्ड और हमारा सब एक्टिविटी, आप नहीं रहेंगे तो हम नहीं है। आपके बिना हमारा जो भी एक्टिविटी है वो अधूरा है। तो आप सब जन, सबका नाम लेने में ज़्यादा टाइम जाएगा, ले नहीं सकती, फिर भी जो पीछे बैठे जिनको मैं देख नहीं सकती और इधर बैठे हुए सब जन, सबको तहे दिल से धन्यवाद। हमारे गायन मंडल सदस्य मोनिका जी, पीटर जी, आई एम कोली जी, एलेक्स और सिस्टर अमुदा और हमारे सब स्टाफ, उन्होंने भी गायन में बहुत अच्छा सुरेला आवाज निकाल के हमारे ये संगीत में और रुचि लाई, इसके लिए उनको ही तहे दिल से धन्यवाद। मिसेस तंगम और मिसेस जोशना, उन्होंने भी ये प्रोग्राम के लिए कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन किया है, तो उनके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी काम हो, काम की सफलता किसके तो पीछे दड़ी होती है, पीछे छिपी होती है, और ये सब करने के लिए उनका मार्गदर्शन रहा है वो है हमारे प्यारे सिस्टर सुपीरियर सिस्टर अर्पिता। वो कभी भी आगे नहीं आते लेकिन पीछे से सब कुछ अरेंज करते हैं। तो ये सब करने के पीछे ये डोनाल्ड मैटरनिटी होम, ये दया सदन कम्युनिटी सब एक्टिविटी उनके मार्गदर्शन से होता है, इसलिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद। हम रहे हमारे साथ कोई तो चाहिए, एक हाथ से काम नहीं होता है, तो दूसरे हाथ में उनके साथीदार हमारे सिस्टर रोजलिन, सिस्टर अमुदा और हमारे वनिता जी सोशल वर्कर, मानिक जी हमारे सोशल वर्कर, मुर्गम्मा, सोलोमन, सब टीचर लोग, नर्सरी टीचर लोग, सब टेलरिंग टीचर, ब्यूटिशियन टीचर, हमारे सब स्टाफ, स्पेशली किचन वर्कर्स अर्चना और निधि, और हमारे नर्स स्टाफ दुर्गा, रीमा, भूमिका और अंकिता, आदिति, सॉरी आई एम नॉट गेटिंग देयर नेम्स बिकॉज़ दे आर जस्ट न्यू, सो वो लोग का भी हाथ भर लगा है, इसलिए उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और ये काम पे ये धन्यवाद के मिसा को आप सबों ने बहुत सारा अपना अमूल्य समय बिताया है और हमारे लिए सब माइक वगैरह सब, आई डू नॉट नो हु हैज डन दिस ऑल, मे बी आई मस्ट हैव जोसेफ सर और उनके साथीदार और सब हमारे पैरिशनर जिनका नाम भी नहीं लिया है। स्पेशली हम लोग बोलते हैं, सॉरी मुझे थोड़ा सा ये हो गया है,
कुछ भी ये जो चालू होने के पहले हमारे जो सिस्टर लोग थे, सिस्टर एनी और सिस्टर फ्रांसिस का, उन्होंने बहुत सारा कष्ट उठाया है ये बिल्डिंग ऊपर लाने के लिए। जब भी ये बिल्डिंग का काम चालू था उनका, तभी हम लोग बेलोली में थे, तो सिस्टर का कितना कष्ट और मेहनत किया है, क्योंकि सब शिफ्ट करने का, इधर लाने का। हमको थोड़ा बुरा लगता था कि उनको ट्रांसफर दिया है, फिर भी जो भगवान का इच्छा रहता है वो उसका प्लान के अनुसार होता है। फिर भी उन्होंने बहुत सारा कष्ट उठाया है और आज ईश्वर के महिमा से, भाग्य से आज वो हमारे साथ यहाँ उपस्थित है। तो सिस्टर फ्रांसिस का थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू वन एंड ऑल। इफ आई फॉरगेट एनीबॉडीज नेम सॉरी फॉर दैट, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। अभी सबको विनती है हम रिसेप्शनल हिम होने के बाद स्नैक्स लेके जाना, भूलना नहीं, थैंक यू। शेवटच्या गाण्याला आपण उभे राहूया। पिताजी धन्यवाद सारी आशीषों के लिए, विष्णु तेरा धन्यवाद सिद्धि सुनने के लिए, पिता तेरा धन्यवाद सारी आशीषों के लिए, विष्णु तेरा धन्यवाद सिद्धि सुनने के लिए, पिता तेरा धन्यवाद धन्यवाद सिद्धि सुनने के लिए,